अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूँ गानिया और आप देख रहे हैं टेस्टी रेसिपी बाय इस्मा। अल्लाह बरकत दे आपके खाने में, आपके रिएक्स में, आपके जायका में। मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बगैर चिकन और बगैर आलू के रोल। अब आप लोग सोचते होंगे कि यार ये किस तरह बना लगे, क्योंकि मैं बनाऊँगी ऑमलेट के रोल। अक्सर आप लोगों ने भी कई तरीक़ों से बनाएंगे, लेकिन ये जो आज मैं आपको तरीका बताऊंगी ना, वो बहुत ही टेस्टी, बाकायदा आसान तो होगा लेकिन टेस्टी भी बहुत होगा। अब मैं आपको इधर एक बात बताती चली जाऊँ। आपने एक पैन लेना, जिस तरह मैं करूँगी आपने बिल्कुल वैसे ही करना है। आपकी इंशाल्लाह रेसिपी जो है बहुत अच्छी बनेगी। लेकिन अगर आप लोग मेरी बात नहीं सुनेंगे, बीच में अपने से होशियाँ मारेंगे, तो फिर तो आस लोगे जब ये यहाँ में मैंने एक पैन लिया और हमने चुन्नू भर सा पानी लेना और उसमें डूब जाना है। ऐसा काम नहीं करना। हमने एक पैन लिया, उसमें थोड़ा सा ऑयल डालना है। देख लेना मैंने कितनी कंजूसी की है। मैं कंजूस नहीं हूँ, लेकिन बस ऑयल थोड़ा लेना है, ठीक है। उसमें आपने डालना है प्याज डालना है, उसके बाद टमाटर, उसके बाद हरी मिर्च, चिकन ये वगैरह डाल के प्याज जो है ना हल्का पिंक करना है, ठीक है ना। ज़्यादा ब्राउनिश नहीं कलर दे देना, बस हल्का सा पिंक करना है। उसके बाद आपने ना इसमें स्पाइसेस डालनी शुरू कर देनी है। नमक, काली मिर्च, लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स, ये डालने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना। मैं आपको एक बात बताती चली जाऊँगी, जो मैं आपको रेसिपी बता रही हूँ ना, इस पर आपने ज़्यादा जो ये फिलिंग मैं बना रही थी, इसमें आपने ज़्यादा ऑयल नहीं डालना, क्योंकि इससे डालने से ना जो मैं रेसिपी बना रही हूँ ना वो ख़राब हो जाएगी, ठीक है। इस वजह से फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा ऑयल यूज़ किया। आगे करी अगर आप इसमें एग्स डालते हैं, तो अगर आपको लगे कि इसमें ऑयल बहुत ही कम है ना, तो आप एक और चम्मच डाल लें। अदरवाइज़ आप इसमें कम ही ऑयल डाल लें, मेहरबानी है आपकी, ठीक है। उसके बाद यहाँ मैंने 2 अंडे लिए, उनको फोड़ लिया, मतलब तोड़ लिया। उसके बाद उनको अच्छे से मिक्स कर लिया, मतलब फेंट लिया। यार क्या इंसान करे, तमीज़ से बोलना होता है तो बदतमीज़ी नहीं कर सकती ना, सॉरी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैंने ना फिलिंग में अंडे डाल दिए और आप देख रहे हैं ना ये कितनी अच्छी लग रही है। पीस से ही कितनी अच्छी लग रही है। मुझे पता है यार मैं अच्छी रेसिपी बनाती हूँ, इसका ये मतलब नहीं है कि हम लोग मुझे बार बार थैंक यू कहेंगे। नहीं, मैं अपनी तारीफ़ नहीं कर रही, मुझे पता है मैं भी बहुत अच्छी हूँ, जो भी है। यहाँ पे मैंने फिलिंग को अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया, क्योंकि मैं आपको एक बात बताती चली जाऊँ। आपने ना जब ये अंडे डालने हैं ना, आपने फ़ौरन हिलाई जाना, मतलब कि कमले नहीं हो जाना हला के, कितना ही कमला हो हलाओ, उसके बाद अपने ऊपर सुट के बैठे हो, ये काम नहीं करना। आपने ना पैन पकड़ना और आराम से ना चमचे को हिलाई जाना, क्योंकि आपने जो अंडा है ना वो आपने एक जगह पकने नहीं देना, कि जिस तरह हम तवे पे डालते हैं और आराम से पलट लेते हैं, ऐसा काम नहीं करना। हमने उसको मिक्स करना है, ठीक है। फिलिंग के तौर पर हमने उसको तैयार कर लेना है, या मिक्सचर जो भी। उसके बाद यहाँ में मैंने लिए 2 ब्रेड के पीसेस लिए हैं, और उसके बाद उसके जो है ना किनारे वो काट कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद कट करने के बाद ना मैंने उसको अच्छे से बेलने के साथ ना बेल लिया। एक बात मैं आपको यहाँ बताती चली जाऊँ, अक्सर आपके ज़हन से निकल जाएगा ये बात वाली, कि आपने कट करने के बाद सीधा पानी लगाना, पहले आपने बेलना है, उसके बाद पानी लगाना है हल्का सा, ठीक है ना। इससे ये है कि मैं तो भूल गई थी पहले नंबर पे, है माना मैं रेसिपी बता रही हूँ, लेकिन हाँ मैं थोड़ा सा भूल गई थी, हैं, क्योंकि मुझे गर्मी बहुत लग रही थी। क्योंकि मैं इतनी मेहनत करती हूँ यार, तुम लोग लाइक सब्सक्राइब ही नहीं करते, अजीब लोगों को इतनी दफ़ा कहती हूँ, जैसे मैंने आप लोगों के अकाउंट में से ₹1 करोड़ निकाल लेना है। अजीब, मैं कहती लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो। आप लोगों को बस वीडियो देख के गाएंगे, बस बात ख़त्म, वीडियो हमने देख लिया, ये तो फिर आप फ़ायदा उठा रहे हैं ना, बस फ़ायदा ही उठा रहे हैं ना वीडियो अपलोड करने का। ये ना ही साफ़ी है मेरे साथ। मुझे अगर आज लाइक सब्सक्राइब नहीं मिले ना, फिर देखना सब लोग मैं क्या करती हूँ। कुछ भी नहीं कर पाऊँगी, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों से यही कहूँगी लाइक सब्सक्राइब कर दिया करें, और मेरी मम्मा के लिए दुआ भी कर दिया करें। यहाँ पे मैंने जो थी ब्रेड को पानी हल्का सा लगाने के बाद उस पर केचप और फिलिंग डालने के बाद उसको अच्छे से रोल कर लिया। आपने ना थोड़ा सा ना टाइट रोल करना है, ठीक है ना। आपने हल्का रोल नहीं करना, बाद में वो खुल भी सकता है, ठीक है ना। और आपने केचप जो है ना अच्छे से किनारों पे भी लगानी है, ठीक है।
ये करने के बाद आपने रोल करके बीच में से काट लेना। यहाँ पे अब आपने उसकी स्लरी बनानी है, जिससे आप डिप करके उस ऑयल में फ्राई करेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो था मैंने मैदा लिया। मैदा लेने के बाद आपने इसको ना इतना मैदे को थिक करना है और ना ही इतना लेही बना देना है। आपने दरमियान नहीं रखना, नॉर्मल जिसे कहते हैं ना, आपने वो रखना, क्योंकि अगर आप इसे ज़्यादा थिक बनाएंगे ना तो फिर वो अजीब ही लगेगा, और अगर आप ज़्यादा पानी वाला बनाएंगे तो फिर भाई वो तो लगेगा ही नहीं ना। तो इस वजह से मैंने इसे नॉर्मल रखा। ठीक है ना मुँह में इतना मैदा है। ठीक है ना, यहाँ पे मैंने उसमें थोड़ा सा नमक डाला और उसके बाद उसमें पानी डाल के उसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने इसमें डिप करके और इनमें फ्राई कर लिया। ठीक है, उसके बाद मैं आपको एक बात बताती चलती हूँ। हमारे घर तो गैस बिल्कुल ही नहीं आती। उसने ना हमें 7 सलाम पेश कर दिए, मतलब कि उसने कहा है कि भाई मैंने आना ही नहीं है। पंगा मेरा ना गैस का पंगा चलता है। ठीक है ना, वो आती नहीं है और फिर मेरा दिल क्या करता है, मैं चूल्हा चुक के ना ऊपर से नीचे फेंक। इतना मुझे गुस्सा चढ़ता है, क्या कर सकते हैं, मजबूरी है। यहाँ पे जो था मैं आगे गैस तो खपी हुई थी कि क्यों नहीं गैस आती, क्यों नहीं आती, जो भी है। यहाँ पे अल्लाह करके पक के गए थे और इतने टेस्टी, इतने यमी पके थे, आप सोच नहीं सकते, इतने टेस्टी, इतने यमी पके हैं। मुझे भी नहीं इतनी उम्मीद थी यार, लेकिन यार बहुत ही टेस्टी थे। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी आप इसे बनाएं। और जो है ना, जिस तरह मैंने आपको बताया सब कुछ उसी तरीके से बनाएं। अपनी होशियाँ मारने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि आप इसे ही बनाना और गरम गरम खाना। और मैं आपको एक बात बताती हूँ, ठंडे खाने में कोई मज़ा नहीं है। बाद में मुझे नहीं कहना कि यार इतना मज़ा नहीं आया, अच्छे थे लेकिन मज़ा नहीं आया। जो भी है आप लोग ठंडे ना खाना। वीडियो को लाइक क्या करें, सब्सक्राइब क्या करें, क्योंकि ये रेसिपी बहुत टेस्टी थी। अपने दोस्तों के साथ शेयर क्या करें। ठीक है ना, फिर आपको अब मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा और हाँ, ये रेसिपी बनाना मत भूलना। ठीक है ना, आपको मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा, गुड बाय।